जो बच्चे रेलवे की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैं रेलवे की प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन लेके आया हूँ। क्वेश्चन देखिएगा क्या कह रहा है। अंक 2, 3, 4, 0, 5 से बनी 5 अंकों की सबसे छोटी संख्या ज्ञात करने बोल रहा है दोस्तों। ठीक है, ये संख्याओं से 5 अंकों की सबसे छोटी संख्या आपको मिला के बनानी है। तो बहुत से लड़के गलती कहाँ करते हैं, 0 से शुरू कर देते हैं। 0, 2, 3, 4, 5 लिख देते हैं, तो ये आपको गलती हो जाएगा। ये शुरू कहाँ से होगा दोस्तों, सबसे शुरू होगा आपको 2 से, उसके बाद 0 लिखिएगा। ठीक है, उसके बाद 3 होगा, 4 होगा, 5 होगा। ये आपका सही आंसर होगा। 0 जो है दूसरी संख्या पे लिखिएगा और छोटी से छोटी संख्या बोले तो, इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। उम्मीद कर रहे दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जय हिंद, जय भारत।